आइए दोस्तों, अब हम देखते हैं किस तरीके से हमें ये शूट आउट करना है। ये देखिए, मैं इसका कनेक्टर निकाल के देखूंगा सबसे पहले। ये देखिए किस तरीके से हमें इसके कनेक्टर से इसको अलग करना है। ये देखिए, एक हो गया। ये दूसरा कनेक्टर भी मैंने निकाल दिया है। ठीक है, अब ये देखिए 1 2 3 और ये चार स्क्रू हमको खोलना है और उसके बाद ये फ्यूजर यूनिट बाहर निकालना है। ठीक है, ये देखिए हमने खोल दिया पहला स्क्रू और ये दूसरा स्क्रू भी हम खोल रहे हैं। देखिए इस तरीके से ये तीसरा स्क्रू ये चौथा स्क्रू। जैसे ही ये 4 स्क्रू खुल जाएंगे, हम फ्यूजर यूनिट का ये कनेक्टर नीचे से एक निकालेंगे। देखना अभी ये जो है कनेक्टर हमने यहाँ से निकाल दिया है। तो हल्का से इसको प्रेस करेंगे और इसको निकाल देंगे और इसके बाद फ्यूजर को धीरे से अपनी ओर खींचेंगे और ये बाहर आ जाएगी। देखिए ये बाहर आ गई है। अब हम इसको साइड में रख देते हैं और देखते हैं हमें किस तरीके से इसको चेक करना है। एक्चुअल में होता क्या है, इस प्रॉब्लम के लिए हम ये देखते हैं, ये जो फ्यूजर ड्राइव गियर होते हैं उनको चेक करते हैं कौन कौन सा गियर हमारा घिसा हुआ है। तो मेन गियर ये होता है दोस्तों। ये देखिए ये फ्यूजर ड्राइव गियर होता है और जिसको हम निकालते हैं हल्का सा प्रेस करके। ये देखिए निकल गया। तो ये ग्राइंडिंग साउंड की प्रॉब्लम के लिए हमें ये गियर रिप्लेस करना होता है और साथ ही साथ ये भी चेक करना होता है कि फ्यूजर के अंदर ये 3 गियर लगे होते हैं। ये प्रेशर रोलर का गियर होता है, इसको भी निकाल के चेक कर लेते हैं कहीं इसमें क्रैक तो नहीं आ गया। क्रैक या इसमें गैप आ जाता है, उस वजह से ये प्रॉब्लम जनरेट होती है। दूसरा ये बुश भी हमें चेक करना घिस तो नहीं गए हैं। तो इसका भी मुझे लग रहा है कि बुश हल्का सा घिस गया है, तो हमें ये रिप्लेस करना होगा। और साथ ही साथ ये मिडिल गियर भी चेक करते हैं। ये देखिए ये गियर ठीक है। इस तरीके से हमें ये सारे गियर चेक करना है और रिप्लेस करने के लिए कौन सा गियर रिप्लेस करना है वो भी देखना है। हम एट लास्ट कौन सा गियर रिप्लेस करेंगे। दोस्तों हमें इस प्रॉब्लम के लिए दोनों बुश रिप्लेस करने होंगे, दोनों बुश, और साथ साथ ही ये फ्यूजर ड्राइव गियर भी। तो फ्यूजर ड्राइव गियर, दोनों बुश और साथ ही प्रेशर रोलर गियर। ठीक है ना, ये देखिए ये घिस चुका है हल्का सा। तो ठीक है दोस्तों, हम देखते हैं हमें किस तरीके से फ्यूजर ड्राइव गियर, प्रेशर रोलर गियर और बुश को रिप्लेस करके ग्राइंडिंग साउंड की प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर सकते हैं। तो इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।